स्वागत है दोस्तों आपका टेक्निकल शिनोबी की एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे गीगाबाइट ऑरस K7 कीबोर्ड का। बात कर ले इस कीबोर्ड के फ्रंट की तो यहाँ पर हमें कीबोर्ड की एक इमेज देखने को मिल जाती है, ऑरस का लोगो विद नेमिंग और कीबोर्ड का नेम भी देखने को मिल जाता है। आ जाए हम इसके बैक साइड में, तो बैक साइड में हमें इस कीबोर्ड की कुछ स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। इस बॉक्स में हमें एक कीबोर्ड बैग भी देखने को मिल जाता है। अब इस बॉक्स में से हम निकालते हैं अपना कीबोर्ड। दोस्तों देख सकते हैं हमारा कीबोर्ड आ चुका है हमारे सामने। साथ ही हमें मिल जाता है इसका एक की कैप पुलर, एक इंस्ट्रक्शन गाइड और एक ऑरस का मेटालिक लोगो। साथ ही हमें देखने को मिल जाते हैं 8 एक्स्ट्रा की कैप्स। बात करें इस कीबोर्ड की वायर की, ये वायर काफ़ी ही लंबी है नॉर्मल कीबोर्ड के मुकाबले, बट हमें इस कीमत में एक ब्रेडेड वायर मिलनी चाहिए थी, ना कि एक नॉर्मल USB केबल। गाइस ये केबल ब्रेडेड तो नहीं है, पर इस केबल की मजबूती काफ़ी ज़्यादा ही तगड़ी है। ऑरस K7 एक स्टैंडर्ड साइज का कीबोर्ड है जिसके हमें राइट साइड में न्यूमेरिक कीपैड देखने को भी मिल जाता है। बात करें इसकी फ्रंट की तो इसकी जो फेस प्लेट है वो ब्रश्ड मेटालिक डिजाइन की है, जो देखने में काफी सुंदर है। इसके न्यूमेरिक कीपैड के ऊपर हमें एक ऑरस का लोगो भी देखने को मिल जाता है जो कि लाइट अप भी होता है, और बॉटम में हमें ऑरस नेमिंग भी देखने को मिल जाती है जो कि प्रिंटेड है। इसके किनारों पे लगी ऑरेंज कॉपर ट्रिम इसके रूप को निखार देती है और इसके मेटालिक डिजाइन में 4 चांद लगा देती है। इसका वेट 800 ग्राम है। देखने में अपने मेटालिक फिनिशिंग की वजह से काफी भारी लगता है, लेकिन इतना है नहीं। बात करते हैं इसके बैक पैनल की, तो इसकी जो बैक प्लेट है वो की ब्लैक प्लास्टिक की बनी हुई है और जिसके ईच साइड में हमें एक रबर फीड ग्रिप देखने को मिलती है जो कि काम करते वक्त इसको खिसकने से रोकती है। ऊपर की साइड में जो हमें रबर फीड ग्रिप्स दी गई हैं उनकी हाइट को हम व्हील्स के जरिए एडजस्ट भी कर सकते हैं। जो व्हील्स हैं वो काफी बढ़िया क्वालिटी के हैं, यानी कि जितना पैसा हमने दिया उसी हिसाब से हमें क्वालिटी भी मिल रही है। इस कीबोर्ड में हमें फंक्शन बटन भी देखने को मिल जाता है जिसके जरिए हम मल्टीमीडिया कीज को एक्सेस कर सकते हैं और इस कीबोर्ड के RGB को भी कंट्रोल कर सकते हैं। कीबोर्ड की कीज परफेक्टली रूप से उभरी हुई हैं। कीज को बड़ी आसानी से निकाला और लगाया जा सकता है और इस तरह इसे साफ करना भी काफी आसान है। इस कीबोर्ड में हमें Cherry MX स्विचेस देखने को मिल जाते हैं जो कि लीनियर स्विचेस हैं। ये अदर स्विचेस की तुलना में काफी क्वाइटर और स्मूदर है, जो कि गेमर्स के लिए एक तरह से वरदान है। अगर आप पहले से मेम्ब्रेन कीबोर्ड को यूज करते हुए आ रहे हैं और आप इस मेटालिक कीबोर्ड को यूज करते हैं तो आपको एक एक्सक्लूसिव एक्सपीरियंस मिलेगा जो कि काफी अलग ही है। बात करें कीबोर्ड की तो इसमें एंटी घोस्टिंग और N की रोल ओवर का भी फंक्शन देखने को मिल जाता है, यानी कि आपके द्वारा साइमल्टेनियसली दबाई गई कीज ही रजिस्टर होंगी अदर देन कोई और कीज के। आप इसके RGB को इसके RGB फ्यूजन सॉफ्टवेयर के जरिए भी कंट्रोल कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बात करें इसके प्रोस की तो इसका पहला पॉइंट है इसका डिज़ाइन। इसका डिज़ाइन काफ़ी यूनिक है और काफ़ी देखने में सुंदर भी है। और इसका दूसरा प्रो पॉइंट है इसकी कीमत। बाकी अदर ब्रांड्स की तुलना में ये 2-3 हज़ार रुपये सस्ता है। और तीसरा इसका प्रो पॉइंट ये है कि इस कीमत पे भी हमें इसमें Cherry MX रेड स्विचेस देखने को मिल जाते हैं। अगर हम आ जाए इसके कॉन पे तो इसका पहला कॉन ये है कि इसमें हमें बॉक्स में पाम रेस्ट देखने को नहीं मिलता। दोस्तों बात कर ले इस कीबोर्ड के प्राइस की तो इसका अमेज़न प्राइस 8,750 है।
लेकिन मैंने इसे नेहरू प्लेस के जनरेशन नेक्स्ट शोरूम से 8,000 में खरीदा था। अगर आप भी ऑनलाइन से कम रेट में पीसी पार्ट्स खरीदना चाहते हैं तो आप जनरेशन नेक्स्ट शोरूम को जरूर विजिट करिए। इस शोरूम का एड्रेस और फोन नंबर मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया और साथ ही में मैंने अमेजोन का लिंक भी दे दिया है इस कीबोर्ड का। अगर आप चाहें तो इसे अमेजोन से भी बाय कर सकते हैं लिंक पर क्लिक करके। दोस्तों, अगर वीडियो आपको जरा सी भी आई हो पसंद तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और कर दें इसे सब्सक्राइब और उस बगल वाली घंटी को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि फ्यूचर में मेरी आने वाली कोई भी अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आप बिल्कुल भी मिस ना कर सकें। तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।